वालेकुम दोस्तों, अज तुहाडे वास्ते माशाअल्लाह ब्लैक बीतल माशाअल्लाह बकरा लिआंदे ने वाइट अख दे विच ते बहुत ज़बरदस्त माशाअल्लाह नकौड़ा जालर भी माशाअल्लाह चेक कर रहे हैं। माशाअल्लाह बहुत ज़बरदस्त माशाअल्लाह क्वालिटी वाला माशाअल्लाह बकरा ने देखो जालर वेखो माशाअल्लाह चंगी जालर च वाइट अख दे विच ते बिल्कुल तोता फेस ते बैठ में सिंग ते कन्ना दी लंबाई माशाअल्लाह चेक कर रहे हैं। लंबे कन्न ने माशाअल्लाह कम से कम 13-14 इंच माशाअल्लाह कान लंबे ते चौड़ाई माशाअल्लाह चेक कर रहे हैं कन्ना दी। बहुत एक्टिव माशाअल्लाह बकरा ही ने पिया। उम्र दी 12 तो 13 महीने। कोई गलत बयानी नहीं करनी, तुहानूं क्लोज करके विखाने मकसद होंदा कि तुहानूं पता लगे। हुण तुहानूं दूर करके भी विखाईने, लेकिन तुहानूं विखा रहे हैं मोटे पैरां च ते पैर दे बन्ने चेक कर सकते हैं। पैर दे माशाअल्लाह बन्ने बहुत ज़बरदस्त माशाअल्लाह चमकदार पशम विच छड़ दे भी कान छड़ दे ते बहुत ज़बरदस्त माशाअल्लाह एक्टिव माशाअल्लाह बकरा ही ने पिया। तो जिस भाई इंशाल्लाह चाहिए जायज़ मुनासिब राइट तो इंशाल्लाह मिले। बड़ा एक्टिव माशाल्लाह बकरा है भी। तो लो जनाब हम तुहानूं चारा भी खवा के विखाईने कि माशाल्लाह सेहतमंद है, चारा वगैरह खा रही है और एक्टिव। तो तुहानूं टोर फेर के विखाईसा है, चारा खवा के विखाईसा है। तो वीडियो जरा एंड तक वेख करो कि तुहानूं अच्छी तरह मालूमात होवे। तो माशाल्लाह बहुत ज़बरदस्त A+ क्वालिटी का माशाल्लाह इन्हें भी बकरा। अगर बकरियां वास्ते रखना चाहते तो बकरियां वास्ते माशाल्लाह A+ इन्हें पिया। अगर बकरा ईद वास्ते रखना चाहते हैं तो फिर भी माशाल्लाह बहुत ज़बरदस्त है। दोम वेख रहे हैं बिल्कुल सीधी चमकदार पशम चंगी वेल तो बहुत ज़बरदस्त माशाल्लाह क्वालिटी वाला माशाल्लाह बकरा ही नहीं पिया। तो लो जनाब तुम चारा ही खवा के विखाईने। लो जनाब चेक कर सकते हैं माशाल्लाह चारा वगैरह खा रही है, सेहतमंद माशाल्लाह बकरा ही नहीं पिया। कोई नुक्स साहब ना उसी माशाल्लाह A+ क्वालिटी आखी तो इंशाल्लाह A+ क्वालिटी का माशाल्लाह बकरा उसी पिया। तो बहुत ज़बरदस्त माशाल्लाह बकरे ने पे। जिस भाई इंशाल्लाह चाहिए हो स्क्रीन पर नंबर चलता पिया होना, नंबर पर रबता करके इंशाल्लाह बकरा मंगवा सकते हो। तो भाई ये जिंदा का वजन तकरीबन 38 तो 40 किलो जिंदा का वजन ने यह भी कन्फर्म कर दे भी है। तो ऊंचाई जी है ऊंचाई भी आखो तो नाप के दे दी सा। जो भाई लमना चाहता है ऊंचाई भी उन्होंने नाप के दे दी सा भी कितनी कि ऊंचाई है। तकरीबन 34 इंच 33 तो 34 इंच या 35 इंच इस दे लगभग यदि ऊंचाई है पी माशाल्लाह। बहुत ज़बरदस्त चीज़ इन्हें पई, एक्टिव चीज़ इन्हें। उम्र 12 तो 13 महीने कन्फर्म है पई। तो हुण जनाब तुहानूं टोर के विखाईने, चारा खवा के विखा दिता है। तो लो जनाब हुण तुहानूं टोर के विखाईने। तो लो जनाब माशाल्लाह चेक कर रहे हैं सेहतमंद। लो जनाब माशाल्लाह चेक कर सकते हैं सेहतमंद और माशाल्लाह एक्टिव बकरा सी छलांगा मारदा माशाल्लाह। सेहतमंद जानवर की निशानी होंदी भाई।